मैं डॉक्टर आर के सिंह आत्माराम में 2 महीने से यहाँ कार्यरत हूँ और सभी तरह के पेशेंट में देखता हूँ और इलाज करता हूँ। हेलो माय फ्रेंड, नमस्कार। हम आप लोगों को सर्दी, जुकाम, बुखार इसके बारे में कुछ आप लोगों से कहना चाहता हूँ। ये जो बार बार सर्दी, जुकाम, बुखार हमेशा होता रहता है, उसके कुछ ऐसे कारण होते हैं जिसको मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। जैसे कभी कभी मौसम चेंज होता है, उससे भी ऐसे सिम्टम्स आ जाते हैं। और कभी कभी ये अक्सर होने का मतलब ये है कि कोई एलर्जिक कंडीशन ऐसी सामने हो जाती है जिसके कारण भी होता है। और यदि बार बार बुखार आ रहा है और खांसी भी आ रही है तो हमें थोड़ी शंका होती है कि कहीं कोई ऐसी बीमारी तो हमारे शरीर में नहीं पनप रही जो बहुत खतरनाक हो सकती है। उसके लिए हमें बुखार की भी जांच और एक्सरे करवाने की ज़रूरत है, क्योंकि कभी कभी ज़्यादा दिन बुखार और खांसी आने से टीबी जैसे लक्षण सामने आने लगते हैं। इसलिए दोस्तों, हमेशा इस चीज़ को ध्यान में रखने की ज़रूरत है और प्रॉपर इलाज कराने की ज़रूरत है, और साथ में जांच बहुत ज़रूरी है। जानिए हमारे मरीज से अब अगर आप सावधान नहीं होंगे तो आपको किस प्रकार की समस्या से सामना करना पड़ सकता है। मेरा नाम शोभित कुमार है। मैं प्रताप होटल सिमरा गांव से आया हूं। मुझे बुखार और खांसी आती थी। कम से कम 7 दिन बुखार और खांसी आई है, और मैं आयुष्मान कार्ड द्वारा अस्पताल में आया हूं और डॉक्टरों द्वारा इलाज मेरा कराया गया है और मैं अब ठीक हूँ।